साल 2014 में हनी सिंह और सनी लियोनी का गाना चार बोतल वोट का रिलीज हुआ था। विवादों के बावजूद गाना दर्शकों के बीच हिट साबित हुआ था। 5 साल बाद एक बार फिर सनी और हनी दोबारा वापसी करने जा रहे हैं। ऋषि कपूर की फिल्म झूठा कहीं का में इस गाने को फीचर किया जाएगा। फिल्म झूठा कहीं का ट्रेलर कुछ समय पहले ही रिलीज हुआ है। इस मल्टी स्टारर फिल्म में ऋषि कपूर, जिमी शेरगिल, ललित दुबे, सनी सिंह, ओमकार कपूर, निमिषा मेहता और मनोज जोशी जैसे सितारे नजर आएंगे। ये फिल्म 19 जुलाई को रिलीज होने जा रही है। इस फिल्म को मीप कांग ने डायरेक्ट किया है और फिल्म को अनु शर्मा और दीपक मुकुट प्रोड्यूस कर रहे हैं। इस कॉमेडी फिल्म के ट्रेलर को दर्शकों की मिली जुली प्रतिक्रिया मिल रही है। गौरतलब है कि सनी लियोनी फिलहाल काफी बिजी चल रही है। हाल ही में वे अर्जुन पटियाला के सॉन्ग क्रेजी हबीबी और दीसन मुंडे में नजर आई थी। इस सॉन्ग में वे दिलजीत दोसांझ और वरुण शर्मा के साथ डांस करती नजर आई थी। दिलजीत और वरुण के अलावा फिल्म में कृति सनन भी लीड रोल में दिखेंगी। वहीं हनी सिंह काफी समय बाद इंडस्ट्री में वापसी कर रहे हैं। उन्होंने हाल ही में अपने स्टारडम के बारे में बात की थी। उन्होंने कहा था कि मुझे नहीं लगता कि मेरे पास स्टारडम है। स्टारडम वो है जब इंसान को लगने लगे कि वो कोई बिग शॉट बन गया है और उसे कुछ करने की जरूरत नहीं है। जब किसी को लगता है कि उसे सिर्फ पार्टी करने की जरूरत है। जहाँ तक मेरी बात है तो मैं भी गाने बना रहा हूँ और ये संघर्ष यूं ही चलता रहेगा। आपको कितना इंतजार है सनी और हनी के गाने का हमें कमेंट करके जरूर बताएं और सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल बॉलीवुड के लेटेस्ट गॉसिप्स के लिए।